दोस्तों हम आ गए हैं अंजनी महादेव। ये एक ऐसी जगह है जो प्राकृतिक शिवलिंग बनाती है अमरनाथ के बाद में। जरा दिखाइएगा, ऊपर से झरना आता है, इस झरने से ये शिवलिंग बनता है। और यहाँ पर आप या तो पैदल आ सकते हो या खच्चर से। यहाँ कोई सड़क का साधन नहीं है, गाड़ियां यहाँ तक नहीं आती है। दम निकल गया यहाँ तक पहुंचते पहुंचते। और बड़ी आस्था का प्रतीक है हिमाचल में अंजनी महादेव, सोलांग वैली से आगे। कभी आपका मनाली आने हो तो यहाँ जरूर आइएगा। जय हो भोलेनाथ।